अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रेहान असील्स। जी तो दोस्तों, आज जो है वो सुबह के टाइम काफ़ी बारिश हुई है और ये देख लें जी, हर तरफ पानी पानी है। और मौसम काफ़ी जो है वो अच्छा हो गया अभी, क्योंकि बारिश ना होने की वजह से ना बीमारियाँ बहुत थी, डस्ट वगैरह बहुत थी। तो चलें, अल्लाह का शुक्र है कि अभी जो है वो बारिश की वजह से डस्ट वगैरह ख़त्म हो जाएगी। तो अभी थोड़ी धूप निकली है, परिंदे खोले हैं मैंने माशाल्लाह से। तो ये देखें जी, दाना पानी खा रही हैं मुर्गियाँ। ये अमरोहा पेड़ भी खोला हुआ है माशाल्लाह। अभी हल्की हल्की धूप आ रही है जी दोस्तों। ये देखें, पेड़ घूम फिर रहा है, मिट्टी में खेल रहा है। धूप अभी निकली है, एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे मैंने मुर्गियाँ बिठाई हुई हैं 2 अंडों पे, वो भी आपको दिखाता हूँ जी दोस्तों। ये वाइट वाली मुर्गी के नीचे अमरोए पेड़ के अंडे पड़े हैं, तकरीबन 10 एक दिन होने वाले हैं। और ब्लैक मुर्गी के नीचे 4 अंडे पड़े हैं। ये मैंने अपने फ्रेंड से लिए हैं, उसके पास पीली ब्रीड है, इसे 3-4 दिन हुए हैं। तो ये दोनों बिठाई हुई हैं जी, दुआ करे सारे बच्चे निकल आएँ। और ऊपर ये 2 हीरी मुर्गियाँ बंद हैं। इनको इसलिए यहाँ पे बंद किया हुआ है कि ये जो है ना, ये अमरोई मादी को मारती हैं बाहर निकल के। इसलिए फिर जब वो पेड़ खोलता हूँ तो इन दोनों को बंद करना पड़ता है। ये ऊपर मेरा हीरा मुर्गा जिसका नाम राजा है, ये बंद किया हुआ है। इसको भी थोड़ी देर तक खोलता हूँ माशाल्लाह जी। ये पट्ठा मेरा अभी अभी इसने अजान देना शुरू की है, तो तकरीबन 1 वीक हुआ है अभी अजाने दे रहा है। ये देखिए माशाल्लाह। ये दोस्तों मेरा 11 पेयर बुलेट और क्वीन। अभी अमरोया जोड़ा थोड़ा सा घूम फिर लेना, फिर उसके बाद इसे खोलता हूँ। धूप बड़ी ज़बरदस्त निकल आई है फ्रेंड्स, बहुत प्यारी धूप निकल आई है। अभी खुडों के ऊपर भी धूप लग रही है, नमी वगैरह ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। तो माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त। ये पट्टा है जी घर का, अभी तकरीबन होगा 10 एक मंथ्स का होगा। ये देसी मुर्गियाँ दोस्तों अंडों के लिए रखी हुई हैं जी। ये देखें दोस्तों, पट्ठा जो है वो इस देसी मुर्गी के साथ मस्ती करता है, लेकिन बीच बीच में से डरता भी है इससे। उसे क्रॉस करने की कोशिश करता है, लेकिन वो आगे से इसे मारती है। अभी नया नया जो है वो जवान हो रहा है, तो कोशिश करता है कि इस मुर्गी को क्रॉस करे। ये मुर्गी इसे पसंद भी बड़ी है, इसी के आगे पीछे घूमता रहता है, लेकिन वो जो है ना इसे क्रॉस नहीं करने देती। वो आगे से इसे मारने शुरू हो जाती है, फिर ये डर जाता है। अभी दूसरी की तरफ जा रहा है। जी फ्रेंड्स, अभी ये छोटे वाली हीरी मुर्गी, इसे जो है वो बाहर जाने की जल्दी पड़ी हुई है कि ये मुझे बाहर निकाले और मैं घूमूं फिरूं। लेकिन दोस्तों, ये जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये लड़ती है अमरोई मुर्गी के साथ, तो इसलिए जब तक अमरोई मुर्गी बाहर है इसको बंद ही रखना पड़ेगा। ये देख लें, इसने अपनी सारी गर्दन भी जो है ना लड़ लड़ के पर सारे इसके ख़राब हुए हुए हैं जी फ्रेंड्स। थोड़ी देर हुई है अभी और दोबारा से बादल आ गए हैं। ये देखें जी, इस तरफ जो है वो सूरज के आगे बादल आ गए हैं, फिर जो है वो धूप ख़त्म हो गई है, मौसम फिर ठंडा हो गया जी दोस्तों। धूप फिर निकल आई है और माशाल्लाह अमरोहा पेड़ जो है वो मिट्टी में खेल रहा है, इंजॉय कर रहा है धूप को, और मैं इन्हें देख के इंजॉय कर रहा हूँ।
दोस्तों मैं तकरीबन अभी आधे घंटे बाद आया हूँ। तो ये सारे मुर्गियाँ जो हैं वो मट्टी में खेल रहे हैं। धूप भी बड़ी बेहतरीन निकली हुई है और ये एंजॉय कर रहे हैं। वैसे तो मैं अमरोए पेड़ को बंद करने के लिए आया था, लेकिन ये अभी जो है ना मट्टी में खेल रहे हैं, तो चलें थोड़ी देर और जो है वो इन्हें खेलने देते हैं क्योंकि धूप भी है। तो चले ये एंजॉय कर ले, उसके बाद फिर इसे बंद कर देंगे क्योंकि ये वाला पेड़ खोलना है और ये अब मेरी राहें देख रहे हैं कि कब ये हमें खोलेगा। या तो फिर इन्हें भी साइड पे खोल देता हूँ, लेकिन ये लड़ेंगे आपस में। बहरहाल चलें इन्हें भी खोल देता हूँ, एक साइड पे ये भी घूमते रहेंगे। चलो भाई आ जाओ जी। ये पहले क्वीन आने लगी है, ये क्वीन उतर गई ज़मीन पे। ओ देखा ना जी, ये मसला होता है। जैसे ही वो खुलने लगा, उतरने लगा तो वो आ गया लड़ने के लिए। चलें फिर अब थोड़ी देर जो है इसे बंद ही रखता हूँ और उससे जो है वो बंद करके फिर ये खोलता हूँ। क्वीन को खोला ज़मीन पे तो अमरवा मुर्गा भी इसके साथ आ गया, अपनी मुर्गी को छोड़ आया है। बड़ा बेवफा मुर्गा है ये। तो चलें अभी इसे मैं बंद कर देता हूँ और क्वीन के साथ जो लगाया हुआ मुर्गा बुलेटों से खोलता हूँ। चलें जी, स्टार को मैं बंद करता हूँ, आ जाओ। चल भाई, नहीं अभी इसकी फीमेल भी पकड़ता हूँ। चल भाई, बहुत खेल लिया तूने। दोस्तों जैसे ही वाइट खोली है ये दोनों लड़ना शुरू हो गई थी और अभी मैंने इसे पकड़ लिया। चलो मैं इसे बंद करता हूँ। लें जी, इनको मैंने इनके खुडे में डाल दिया और इन्हें बंद करने लगा हूँ। आज ये काफ़ी देर घूमे फिरे हैं और अब दूसरा खोलता हूँ। लें जी, इसके साथ की फ़ीमेल तो पहले ही खोल दी थी और अभी इसको निकालता हूँ बाहर। लें जी, निकल आया। देखें जी कितना खुश हो रहा है बाहर निकल के। बुलेट और क्वीन माशाल्लाह। अब इनकी बारी है घूमने फिरने की। अभी बाहर निकला है ना, ज़रा कुर्तियाँ दिखाएगा। बेचारे अंदर खड़े हो के थके होते हैं ना, जैसे ही बाहर निकलते हैं तो फिर खुशी से भागते हैं इधर उधर। अभी मस्तियाँ कर रहा है। दोस्तों कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा आपको ये पेयर। चलें जी, तकरीबन अभी आधा घंटा इन्हें खुला छोड़ते हैं, फिर इन्हें भी बंद कर देंगे। जी दोस्तों मैं तकरीबन आधे घंटे बाद वापस आया हूँ। तो ये पट्ठा मेरा जो है वो खुडों के ऊपर चढ़ा हुआ है और यहाँ पे जो पट्टी है, पीली पट्टी, ये भी ऊपर चढ़ी हुई है खुडों के। चलें जी, अब इन्हें नीचे उतारते हैं क्योंकि दूसरी साइड पे थोड़ा सा खुला एरिया है, तो वहाँ चले गए तो मसला हो जाएगा फिर। पट्टी भी आ गई है जी। चलें जी, शुक्र है उतर आए हैं। धूप माशाल्लाह निकल आई है दोस्तों, बड़ी प्यारी धूप निकल आई है। मौसम काफ़ी बेहतर हो गया। अब ठंड तो अभी भी है, लेकिन ज़ाहिर बात है ठंड तो रहेगी अब मेरा ख्याल है। चलें जी, अब पेड़ को पकड़ के मैं बंद करता हूँ क्योंकि काफ़ी देर हो गई है, इन्होंने घूम फिर लिया है। बल्कि पहले इनका पिंजरा जो है वो साफ़ कर लेता हूँ। पिंजरा साफ़ करने के बाद इन्हें बंद करूँगा। सफाई भी ज़रूरी है दोस्तों, सफाई ना की जाए तो परिंदे बीमार हो सकते हैं। जी दोस्तों, पिंजरे की मैंने सफाई कर ली है और माशाल्लाह धूप भी लग रही है पिंजरे में।
खुडे हमेशा अपने ऐसी जगह बनाएं जहाँ पे धूप प्रॉपर लगती हो, क्योंकि धूप से जो है ना वो जरासीम वगैरह मर जाते हैं, इनकी जो बीठें होती हैं वो खुश्क हो जाती हैं। तो इससे ये होता है कि बीमारी फैलने का ख़तरा कम होता है। ये देखें मेरे खुडों पे प्रॉपर धूप आ रही है। तकरीबन दिन 1 बजे का टाइम है ये। तो चलें जी, पेयर मैं बंद करता हूँ, उसके बाद जो है वो अपना राजा खोलते हैं। जी दोस्तों, ये पेयर मैंने पकड़ के बंद कर दिया है, ठीक हो गया, साफ़ सुथरा इनका पिंजरा किया है। अब इन्होंने काफ़ी घूम फिर लिया है और अब ये इन्हें तसल्ली हो गई है, बैठ गए हैं। अब चलें जी, अब दूसरा मुर्गा खोलते हैं। ये जी राजे की बारी। अब चल भाई राजे आ जा। अब तो ये मैं उतारूँ नीचे। ले जी, राजा को नीचे खोल दिया। अब राजा की बारी है घूमने फिरने की। ये भी फ़ौरन मट्टी में आया है दोस्तों, मट्टी में खेलना शुरू हो गया। आज मट्टी सबको ही अच्छी लग रही है। ये देखें जी माशाल्लाह कितने मज़े के साथ खेल रहा है। फुल एंजॉय कर रहा है आज। मज़े कर भाई, मज़े कर। इसको थोड़ा चंडियाँ निकली हुई थी तो मैंने इसे चंडी कवर भी डाले हुए हैं, क्योंकि पहले ये जब ज़मीन पे ऐसे चलता फिरता था तो दर्द होती थी इसे चलते हुए। छोटी जूलियट आ गई है, उसने वो बुला रहा है ना, तो ये आ गई है, इसके साथ जो है वो बेर बना रही है। चलें जी दोस्तों, अभी ये ज़रा राजा इधर घूम फिर ले, उतनी देर में मैंने दाने ख़त्म हुए हैं वो लेके आता हूँ, ठीक है, और तब तक राजा भी घूम फिर लेगा। जी तो दोस्तों, ये मैं दाना ले आया था और ये जो है बाजरा और इसमें मिक्स कबूतरों वाला दाना है। उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, उसमें सूरजमुखी के बीज भी होते हैं, उसके अलावा गंदम, मकई और कुछ दालें होती हैं, बीज होते हैं, मतलब ये काफ़ी सारा मिक्स होता है दाना। तो ये सर्दियों के लिए बड़ा बेस्ट है जी, क्योंकि इसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं। चने भी आपको नज़र आ रहे होंगे बीच में। तो ये अभी मैं अपने परिंदों को देने लगा हूँ। जी दोस्तों, राजा को मैंने बंद कर दिया है और अभी इसको दाने देता हूँ, ठीक है जी। ये राजा को दाने डाल दिए हैं, ये अपने अमरोए पेयर को दाने डाल दिए हैं और उसके बाद अपने 11 पेयर को दाने डालने लगा हूँ, ठीक हो गया जी। चलें जी, और अभी ये जो बाकी दाने हैं ये नीचे जो पट्टे पट्टियाँ हैं और बाकी मुर्गियाँ, और सच याद आया इनको भी खोल देना जो अंडों पे बैठी हुई हैं। आ जाओ, अंडों वालियों को भी खोला है, ये भी खा लें दाना, ठीक है जी। तो ये देखें जी, बड़े मज़े से ये दाना खा रहे हैं माशाल्लाह। ब्लैक वाली उठी नहीं रही, आ जा तू भी खा ले दाना। लगता है इसे अंडों से बहुत ज़्यादा प्यार है, ये नहीं उठ रही। बाकी सारे परिंदे दाना खा रहे हैं और अभी पानी भी इन्हें देता हूँ। ये देखें जी माशाल्लाह, राजा भी दाना खा रहा है बड़े शौक़ से, स्टार और बटरफ्लाई भी खा रहे हैं, और ये आगे जी क्वीन और बुलेट। ठीक है जी दोस्तों, चलें अभी मैं इन्हें पानी देता हूँ। जी दोस्तों, ये मैं पानी डालने लगा हूँ, ये नीम गर्म पानी है, क्योंकि जो टंकी वाला पानी है वो तो बहुत ज़्यादा ठंडा है, तो इसलिए फिर मैंने थोड़ा सा गर्म पानी किया है और फिर नीम गर्म जो है वो अभी इन्हें दे रहा हूँ, ताकि इन्हें पीते हुए ज़्यादा ठंडा महसूस ना हो। ठीक है जी दोस्तों,
ये अब बड़े मज़े से दाना पानी खा पी रहे हैं, और बस ये दाना पानी खा पी लें तो फिर इन्हें मैं बंद कर दूँगा। तो ठीक है जी दोस्तों, आज का व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और मज़ीद व्लॉग्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आपकी सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। सारे अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।